हेलो एवरीवन, जय जगन्नाथ। ओडिशार समस्त चाषी भाई मान को मो नमस्कार। मु सुब्रत स्वागत जनाऊँ मोर यूट्यूब चैनल सुब्रत आसिल फार्म को। तो आज जो भिडटी रोचे भाई ट्रांसपोर्ट उपरे। आज ट्रांसपोर्ट रोचे बरमुंडा बस स्टाण्ड को लेकि देखिपे ये जो पैकेट टी रोचे 8 पीस ब्लैक स्किन ब्लैक जेट रो छुआ अच्छा जो 5टी ब्लैक रेड कलर रे बाहर आउ 3टी गोटे व्हाइट गोटे ग्रे कलर आ गोटे रोचे आम गोल्डन कलर रे। तो जो भाई मान को चिक्स रो दरकार पड़ो मते कॉल करेंगे। मो फार्म रे जो समय चिक्स अवेलेबल थी से समय मुझे सेलिंग करी। ऑल ओडिशा मोर ट्रांसपोर्ट हुए जोटि बस रो सुविधा रही पर्यंत पठेदेवी। देखिपे टेल क्वालिटी भी भल रोचे, स्किन भी ब्लैक रोचे, बढ़िया क्वालिटी रोचे। जहाँ जो मान को दरकार मते कॉल करूँ। पैकिंग सरीगला एबे मु नेक्स्ट आपन को देखेबी। देखो ये पैकेट चारिपटे एमती एयर वेंटिलेशन काटा पड़े, कारण ना चिक्स भितर गरम रे मरीजे, निश्वास प्रश्वास नहीं पारे। ये बस रे मु लोड देदेली। बर्तमान ये बस आमर पहुँची से भाई पाखे। भाई कौन कहते शुणु और सब्सक्राइब कर दो। Thanks for Subrata ASEEL Farm Black Fighter Chicks.